एक समान हवाई जहाज 900 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ान भरती है। वह हर सेकंड में 4 लीटर तेल की खपत करती है। 1 किलोमीटर दूरी तय करने के लिए 12 लीटर तेल की आवश्यकता होती है और 1 घंटे में उड़ने में 14,400 लीटर तेल की खपत होती है, क्योंकि एक प्लेन का वजन 2 लाख किलो तक का होता है और हवा में उड़ते हुए खुद को मेंटेन करने के लिए इतने तेल की जरूरत पड़ती है। आसान भाषा में कहा जाए तो 1 मिनट में 240 लीटर तेल की खपत करती है और 1 किलोमीटर दूरी तय करने के लिए 12 लीटर तेल की जरूरत होती है। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।